चीज़ बताता हूँ मैं आपको, अगर आपकी गाड़ी का चेसिस ब्रेक हुआ है, जो फ्रेम होता है जिस पे गाड़ी लगी होती है वो अगर ब्रेक हुआ तो उसकी रिपेयरिंग कैसे होती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ज़रूरी है कि ये जो गार्ड होता है, लेग गार्ड होता है बाइक का, उसको हमें पहले खोलना होगा, साइलेंसर खोलेंगे, उसके बाद फ्रेम दिखेगा, फ्रेम को हम रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने वाले इंजीनियर हैं। अब जैसे देख सकते हैं आप कि हमने पहले गार्ड के लिए जो करा था प्रोसेस, अब वही प्रोसेस हम करेंगे साइलेंसर के लिए। साइलेंसर यहाँ पर खोला जाएगा, आगे गार्ड जो लेग गार्ड होता है वो खोला जाएगा, उसके बाद जो चेसिस या फ्रेम जो इसको बोलते हैं उसकी रिपेयरिंग होगी। फ्रेम देखिए दो कंडीशंस होती हैं आपके पास, या तो आप एक नया फ्रेम ले लें, जो जैसे मेरी गाड़ी प्लेटिना है, इसका जो मैं फ़्रेम पता करा शोरूम पे, वो शोरूम का पे फ्रेम की जो कीमत आ रही थी वो कीमत आ रही थी आपकी लगभग 9 से 11 हज़ार के बीच में, ठीक है। और इसके बाद आपको जाके यहाँ पर जो ये नंबर्स होते हैं इसको रजिस्ट्रेट करवाना पड़ता है, जिसकी फ़ीस अलग लगती है। अब आपके पास सेकंड ऑप्शन आता है जिसको आप कबाड़ से जाके स्क्रैप में जाके कोई दूसरा फ्रेम सेकंड हैंड देखें और इसको इसको लगवाएं, ये सारे पार्ट्स खुलवा के। उसमें कंडीशंस ये आती हैं कि वो इलीगल हो जाता है। वो इलीगल कैसे होता है कि यहाँ पर ये जो रजिस्टर्ड नंबर होता है वो मैच नहीं होगा इससे, तो वो इलीगल प्रोसेस होगी। अब तीसरा आपके पास ऑप्शन है जो कि सस्ता सुंदर टिकाऊ ऑप्शन है, जिसको देसी भाषा में कह सकते हैं कि ये जुगाड़ वाला काम है। वो ये है कि इसको जो है फ्रेम को हम रिपेयर करेंगे। तो वीडियो में आज के यही है कि यहाँ पर अयाज भाई हैं जो इसको रिपेयर कर रहे हैं। यहाँ पर एक पाइप डलेगा, ये फ्रेम जो है ना इसके अंदर पाइप डाल के वेल्डिंग होगी। जो फ्रेम था ना, ये पूरा जो चेसिस था इसको यहाँ से काटा गया है, ठीक है। काटने के लिए आपको टूल्स क्या लेना है, आपको इस तरह का ग्राइंडर लेना है जो ये टूल्स से इस तरह कट जाएगा। अभी कटने के बाद क्या है, इसमें एक पाइप का टुकड़ा ज्वाइन करके उसको वेल्डिंग कर देंगे और आपका काम हो गया। तो वो प्रोसेस आप देखना कि इसको वेल्डिंग कैसे करेंगे, पाइप कैसे इसमें फिक्स होगा। अगर आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही है ना, तो आप ज़्यादा लंबे खर्चे से तो बहुत शॉर्ट टाइम में ये काम करवा सकते हैं, लंबे खर्चे से बच जाएंगे, शॉर्ट टाइम में आप ये पूरा काम करवा लेंगे अपना। तो ये जो ग्राइंडर है ये एक्चुअली में जो आयरन की जो चीज़ें होती हैं उसको ये स्मूथ करने में मदद कर। वहाँ थोड़ा सा रिपेयरिंग कर रहे हैं आयज भाई, इसको रिपेयरिंग करेंगे। रिपेयरिंग करने के बाद यहाँ पर आके इसको वेल्ड करते। ये जो है ना पाइप का जो टुकड़ा भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था, ग्राइंड जो हो रहा था स्मूथ कर रहे थे, उस पाइप के टुकड़े को यहाँ लगाया गया है। बोल्ट लगा कर इसको कसेंगे और वेल्ड का भी सहारा लेंगे। देखते हैं क्या हो रहा है। हाँ, हमारा अयाज भाई इंजीनियर, इसका जो पूरा क्रेडिट है ना वो इन्हीं को जाता है। इस चीज़ से आप सीख लेंगे कि अगर आपकी गाड़ी का चेसिस ख़राब होता है तो आपको कैसे रिपेयर करवाना है। कहाँ पर? इस जगह के ऊपर। तो ये और ये यहाँ पर ब्लैक घिसाने का ब्लैक कलर हो जाएगा, ओरिजिनल हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। काफ़ी टाइम हो गया वैसे आपको काम करते, कितने साल हुए? 14-1 साल हो गया। तो दोस्तों, अगर आप, मेरा मशवरा है, आप किसी भी सिटी में, इंडिया में या इंडिया से बाहर किसी भी सिटी से है ना, सबसे पहले ज़रूरत होगी किसी भी इंजीनियर से आप काम करवा रहे हैं, एक्सपीरियंस बंदा हो जैसे हमारे अयाज भाई हैं, तो ही आप गाड़ी का चेसिस कटवाएं। अदरवाइज़ किसी नए इंसान से जिसको नहीं आता उससे काम ना करवाएं, नहीं तो ये गाड़ी आपकी हमेशा के लिए डैमेज हो सकती है ना। अयाज भाई दिखा रहे हैं जो उन्होंने काम किया हुआ ना, ये बता रहे हैं कि कितना ज़्यादा मतलब टिपिकल वर्क आता है। उन्होंने किया, अंदर से टूटा था ये पूरी गाड़ी खोली होगी उसके बाद ये काम हुआ होगा। दिख रहा है पाइप ही नहीं दिख रहा है पूरा। ये देखें आप, चेसिस पूरा डैमेज था और ये अयाज भाई अपना वर्क दिखा रहे हैं, भैया बना के ये काम बता रहे हैं अपना, जो उन्होंने काम किया हुआ ना वो दिखा रहे हैं कि किस तरह से रिपेयर किया जाता है यहाँ पर काम, और उन्होंने भी ये पूरा काम किया हुआ है। हाँ, काम कंप्लीट हो चुका है। फिर मैं वापस रिपीट करता हूँ, आपको सबसे पहले गार्ड निकालना है, ये जो होता है, ठीक है ना, इसको निकालना है आपको। उसके बाद आपको साइलेंसर खोलना है, वहाँ पर आपको जो हिस्सा ख़राब हुआ उसको कट करके निकालना है। देन उसके बाद पाइप का टुकड़ा लगेगा, कसा जाएगा, उसमें बोल्ट से कस देंगे। उसके बाद प्रॉपरली वेल्ड होगा यहाँ पर, वेल्डिंग होने के बाद फिर वापस साइलेंसर लग के और ये जो गार्ड है इसको कस देना है। बस आपका काम हो जाएगा। आप नए जो आपका फ्रेम आना है उससे बच जाएंगे, आप सेकंड हैंड जो लेके रिस्क ले रहे हैं वो उससे बच जाएंगे। बस आपको इतना सा काम करना है
कि आपको इसको रिपेयर करवाना है पाइप पे टुकड़ा। इसमें आपकी प्रोसेस में लगभग 1 से 2 घंटे या 1.5 घंटा लगेगा। ये एक्सपर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, वो आपका लगभग कम से कम मिनिमम आपका 1 घंटे में पूरा काम कंप्लीट कर देगा। यार भाई ने 1 घंटे के अंदर में काम कंप्लीट कर दिया। अय्याज भाई ने काम कंप्लीट कर दिया है। इंजीनियरिंग का वर्क ज़बरदस्त। यहाँ लगभग हमारा काम कंप्लीट चल रहा है ना। अल्लाह हाफ़िज़।